अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो व्यूवर्स, आज हम आपको खांसी के हवाले से कुछ बताएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। तो दोस्तों, खुश खांसी, साथ गला ख़राब, उसमें आप एपिकॉक, ड्रोसरा, रियोमैक्स 30 ताकत में इस्तेमाल करें, सुबह दोपहर शाम। और जस्टेशिया मदर टिंचर 10-10 कतरे सुबह दोपहर शाम। तो दोस्तों, इससे इंशाल्लाह बहुत बेहतरी होगी। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज़। उम्मीद है व्यूवर्स आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। आपने हमें कमेंट करके बताना है कि आपको आज की वीडियो कैसी लगी, और आपने हमारे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।